नमस्कार। यह जो आप देख रहे हैं इसे लसोड़ा बोलते हैं। कितने लोग इसे घिसोड़ा के भी नाम से जानते हैं। आज हम लोग इसको तोड़ रहे हैं। देखिए कितना गुच्छा में आया हुआ है। इसका पौधा देखिए इस तरह का होता है। देखिए कितना फल लगा हुआ है। अंगूर के जैसा लग रहा है। देखने में तो अंगूर जैसा ही है, लेकिन यह पौधा है लसोड़ा का, जिसे इसके अंदर से लाशा निकलता है। इसे खाते भी हैं पकने के बाद तो, और इसे अचार भी बनता है। तो इसे हम लोग जो आज इसको तोड़ रहे हैं, अचार बनाने के लिए तोड़ रहे हैं। देखिए कितना अच्छा है। यह औषधीय चीज़ है और इसे सालों भर खाने के लिए इसे जो है अचार लगाया जा रहा है, क्योंकि सालों भर यह फल नहीं मिलेंगे। तो सालों भर रखने के लिए अचार के ही रूप में हम लोग इसे रख सकते हैं। इसे मीठा अचार भी लगा सकते हैं और नमकीन भी लगा सकते हैं, तीता भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसे अचार लगाएंगे और इसे सालों भर हम लोग खाएंगे। देखिए ये जो है ये पका हुआ है। पकने के बाद इसका लाइट जो है वो पीला पीला हो जाता है। और यह इसका खेती लोग नहीं करते हैं, जंगल झाड़ी में ही कहीं कहीं मिलेंगे। पहले लोग इसे बहुत खाते थे, लेकिन अब यह विलुप्त होते जा रहा है। यह पौधा जो है कोई लगाते नहीं है इसे। तो देखिए यह पौधा बहुत ही विशाल है, देख रहे होंगे। यह अलग झाड़ी चढ़ गया है इसके ऊपर, इसके चलते कुछ कम दिख रहा है, लेकिन ऊपर तक फरा हुआ है बहुत ही। इधर देखिए हम लोग आम बागवानी लगाए हैं, इसके बीच में छोड़ है। देखिए कितना आम का यह पौधा शानदार है, देख रहे होंगे। यह बरसात जैसा लग रहा है, आज पानी भी हो रहा है। तो देखिए सभी पौधे जो है कितने स्वस्थ हैं और सुंदर हैं। देखिए इसके अंदर देखिए पाइप भी लगाए हैं हम लोग, जिससे पानी पटाने के लिए। देखिए कितना पौधे सभी सुरक्षित और स्वस्थ हैं। इधर देखिए भी आम का पौधा एक है, बहुत सुंदर है। और देखिए ये लसोड़ा का पौधा जो है कितना अच्छा फल आया हुआ है। देखिए सिर्फ फल ही फल है। अगर यह लसोड़ा चाहिए आपको तो इसका पैसा नहीं लगेगा। आप लोग भी इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और लसोड़ा मेरे यहाँ आने से यह उपलब्ध हो जाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ ये उसका पौधा है और फल बहुत सारा लगा हुआ है। देखिए अभी हम लोग फल को निकाल रहे हैं, तोड़ भी रहे हैं। देखिए बहुत सारा तोड़े हुए हैं, इस तरह का है। देखिए गुच्छा में होने से हम लोग तोड़ रहे हैं इसको। तो चलिए देखिए अब इसको हम लोग घर लेकर के आ गए और अब इसको अभी हम लोग अचार बनाएंगे।